अस्सलाम वालेकुम। मेरे YouTube चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टिकटॉक और YouTube की वीडियोस के लिए वायरल मेमस और बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट्स बगैर कॉपीराइट के मुफ्त में कैसे डाउनलोड किए जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बराहे करम चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल खोलें और सर्च बार में माइंडस्टैंड्स लिखकर सर्च करें। उसके बाद वेबसाइट खोलें। वहां आपको मुख्तलिफ बटन नजर आएंगे। हर बटन के साथ साउंड का नाम भी लिखा होगा। आप जिस वायरल साउंड को इस्तेमाल करना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। अगर पहले सुनना चाहें तो प्ले करके सुन सकते हैं। फिर नीचे स्क्रॉल करें और डाउनलोड के बटन पर क्लिक करें। साउंड आपके फोन की गैलरी या डाउनलोड्स फोल्डर में महफूज हो जाएगी। इस वेबसाइट पर आपको बहुत से वायरल मेमस, बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट्स और मुख्तलिफ किस्म की ऑडियो मिल जाएगी जिन्हें आप अपनी वीडियोस में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि अगली वीडियो किस मौजू पर देखना चाहते हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।